Avaro next. So I'm just going to ask a question and you will hear a bit of the conversation I did. Aapne kaha, it takes a lot of audacity for an ordinary person to believe that he has a chance. Jab har jagah se aapko rejection mil raha tha, aapne khud pe yakeen kaise banaye rakha? ये वहीं से आई कि जहाँ से जो लड़का साइकिल पे जाता था दिल्ली थिएटर करने और जिसको जिंदगी में सिर्फ एक ही काम करना था, तो ये वहीं से आई कि मैंने जो इतने साल दिए हैं, 3 साल थिएटर को और उससे पहले स्कूल में थिएटर, उसके बाद FTII में, तो मैंने यहीं आने के लिए दिए हैं और यहीं रहने के लिए दिए हैं, ये नहीं तो कुछ नहीं. तो आई थिंक ये ऑडेसिटी वहीं से आई थी कि कोई बात नहीं सर, आपको नहीं लगता तो ठीक है, और थैंक यू फॉर योर टाइम, बट मैं तो यहीं रहने वाला. मुल्क मरमर्जियां एंड सूरमा जैसी फिल्में करने के बावजूद आपको फिल्म फेयर में नॉमिनेशन नहीं दिया गया. अवार्ड्स असाइड, यू हैव दिस सॉर्ट ऑफ बैरोमीटर्स ऑफ सक्सेस लाइक कॉफी विद करण, वहां पर भी आपको नहीं बुलाते हैं. सो हाउ डू यू प्रोसेस दिस? क्या आपको वो अफेक्ट करता है? और नाउ आर यू एट अ पॉइंट वेयर यू फील इट्स फाइन, आई प्रूव व्हाट आई हैड टू? नाउ आई एम एट दैट पॉइंट, बट अगेन मैं दोबारा एक बात बोलूंगी कि 2 साल पहले जब प्रियंका आई थी तब नहीं थी मैं उस पॉइंट पे. तब मैं बहुत एक्सपेक्टेशंस ले रही, एक्सपेक्ट कर रही थी इंडस्ट्री से. दुख हुआ उस टाइम, दुख हुआ था कि हाउ कैन यू नॉट इवन नॉमिनेट मी. दैट वाज तापसी पन्नू. हैव यू एवर आस्क्ड सलमान व्हाट मेड हिम बिलीव इन यू सो मच? इट्स अमेजिंग टू मी दैट ही वुड लाफ एंड से दैट यू आर गोइंग टू गेट अवे विद व्हाटएवर यू वांट एंड वॉक अवे. वेल, आई वांट टू से टू थिंग्स हियर. What I want to say is that Salman says that to a lot of people. I'm sorry, I can't help it because it's the truth. He says it to a lot of people, and God bless him, because I mean he's a person who I think has got a tremendous amount of love and support for human beings in general. Like, he's just a very, very supportive person, and you know that. Like, if you know, anytime you go around him, you'll find 20 people who have come to him with an issue or a problem that they need solving, and I think that. That's the goodwill that, you know, that he's garnered and earned in his life. So he says that to a lot of people, and some make it and some don't. So you gotta just hope that, you know, what's in your destiny is gonna come. Katrina Kaif. Thank you so much. Anwar, please share with the audience and share with us, you know, how do you come up with these moments that you can tap into? What does it take? Does it take moments of listening, or does it take, you know, so many hours and years of experience to just observe them till you find that right question to ask? I think first it just takes research. You have to do a deep dive. I just feel like that's the only way to get inside a person and get, and you know, I don't know, somebody said today that there's nothing new to be said about celebrities, right? So that's the tough thing. They're so overexposed. So the only way to kind of get behind and inside is to begin first by research, and then yes, to listen, which is why I love Audible, because I love listening. I'm a professional listener. Thank you so much. A louder round of applause, everybody. So, Nukia, first of all, tell us a little bit about your show. It's M4, Mera Music, Mera Mantra. So, M4, tell us a little bit about the show. It's a wonderful show. It's basically to celebrate authenticity, honesty about your journey. Mm-hmm. You can be as open as you possibly can. Mm-hmm. And since nobody's, you're not selling a product, you're not part of a project where you have to talk about it, you can be as open as you can. I fully believe that story is probably the most powerful thing that we have on this planet. And if we can tell a story in a honest and authentic way, we have a very high chance to be able to connect with like-minded people. This is what the show is all about. Well, thank you so much. So I'm just going to start, you know, asking the two. The question is the same, so please feel free to answer it in no particular order. But I mean, क्या बोल रहे हो तुम? कोबरा इधर क्या कर रहे हो तुम?
मैं आप जैसे रैप नहीं कर सकता. नहीं मैं कर सकता हूँ. मैं सवाल तुमसे वापस पूछ सकता हूँ. और मैं तुमने जिस भाषा में पूछा था मुझे समझ नहीं आया. नहीं मैं अभी आई एम गोना आस्क यू दिस इन हिंदी ओनली कि वो कौन सा टाइम था आपकी जिंदगी में जहाँ पे आपको वो कहते हैं ना स्ट्रगलिंग आर्टिस्ट उस टाइम का कोई हमें किस्सा सुनाई. आई मीन आपके ऊपर तो फिल्म भी बन गई मगर हाँ, लेकिन जो आपने फिल्म में नहीं देखा हम लोग का स्ट्रगल अलग था. हम लोग का गोल्स अलग था. हम लोग के लाइफ का मकसद अलग था. हम लोग जो जिंदगी जी रहे थे कॉलेज डेज में थे हमारे ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज थी. हम लोग घर डांटिए मत नसीबा सूखे. नहीं डांट रहा नहीं हूँ मैं. सो क्यूट आपका इतना प्यारा एक्सेंट है आपको कौन डांट सकता है. आप तो एंकरिंग में राज कर रहे हो माइक पे अभी क्या बोलने का. नहीं तो स्ट्रगल हमारा दूसरा था. स्ट्रगल ये था कि पेरेंट्स को फैमिली को समझ आना कि मैं जो कर रहा हूँ ये भी एक आर्ट फॉर्म है. ये भी एक जरिया है पैसे कमाने का या इसमें मैं अपना फ्यूचर बना सकता हूँ या स्टेबिलिटी से मेरा ग्रोथ हो सकता है. ऐसा कुछ उनको भरोसा दिलाने वो चाहते थे कि इंजीनियर बन जाओ डॉक्टर बन जाओ. और मैं पढ़ाई कर रहा था मेरा पढ़ाई में मन नहीं लगता था मुझे रैपर बनना था. बहुत सारी ऐसी स्ट्रगल्स की स्टोरी है जो ये ऑडिबल के शो में भी हमने बातचीत की है. मेरा म्यूजिक मेरा मंत्र तो अभी लुक फॉरवर्ड कर रहे हैं इस इवेंट को. क्या है क्या बोल रही है पब्लिक. जिंदगी ये कारवा ये सिलसिला जो रुकता ना गिरता पड़ता उठ के फिर से चलता मैं भी रुकता ना उस गली से जिस गली में लगती ना कबंदी वहाँ के बंदे लाफे करते माँ पे गाली जब भी पड़ती मुझको जानते हैं हर गली में चल पड़ेगी जिंदगी. माँ बोलेगी आजा बेटा तू है मेरा राजा बेटा. सब जगेंगे उस सवेरे रात काली बीत जाए तब लगेगी वाट सब की नेजी बा जब लौट आए. जरूर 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 आपको बहुत प्यार मेरे तरफ से. आपको भी आप बहुत स्वीट हो. थैंक्स निजीबा. I'm going to speak to Palak in my accent. Palak, share with us an anecdote of your struggling phase or the part where you were called a struggling artist. Okay, so good evening everyone. मेरी journey बहुत ही ज़्यादा अद्भुत रही है. I would say it's been a blessing truly. Because I started singing at the age of 2.5 and I 2.5 Yeah, and I hear from Mamalwadi. Wow. But my singing was always associated with a cause, and that's the reason why I've been able to make it in here. I feel बहुत सारे लोग गाते हैं, बहुत लोग मुझसे बेहतर भी गाते हैं. But मुझे इतने कम समय में इतनी सारी गाने मिल जाना, इतना सारा प्यार मिल जाना, there's a reason behind it. मुझे लगता है कि आप ज़िंदगी में कितने भी पैसे कमा लें, कितने भी अवार्ड्स जीत लें, तमाम शोहरतें हासिल कर लें, बट अगर आप किसी के चेहरे पर स्माइल देखते हैं और आपको पता होता है कि उस मुस्कुराहट के पीछे का रीज़न आप हैं, आई थिंक उससे बड़ी खुशी हो ही नहीं सकती. एंड दैट्स व्हाट माय जर्नी हैज़ बीन अबाउट. थैंक यू सो मच पलक. एंड ऑफ कोर्स वी कम बैक टू यू निथिया. आई मीन लेजी बार जस्ट रैप्ड. आर यू गोना स्क्रैच फॉर अस? Just share with us what's that journey been, you know, to become the nuclear and, you know, selling out stadiums. It's difficult to put it in a few lines. बहुत सारा समय निकल जाएगा मेरा. What I would like to say. Just listen to the audio show. Just listen to the audio show. हाँ उसे सुन लो बड़ा अच्छा है. नहीं but I'll tell you in short. Basically, what I have achieved musically in my life is something that's there for sure. But in the journey, I completely forgot that I had to sort of also learn and be a better person, a better father, a better husband, a better son. वो सब अब मैं धीरे-धीरे सीख रहा हूँ. वो journey थोड़ी सी slow रह गई. I was actually talking to Anurag just moments back, and I was telling him like I have my son is about 8 years old, and just couple of years back, उसको जब मैं school लेके जाता था, दरवाजा खोल के उसका हाथ पकड़ के मैं उसको स्कूल के दरवाजे तक लेके जाता था और फिर उसको मैं भाई बोलता था. वो मुझे मुड़ के भाई बोलता था. अब वो 8 साल का हो गया. जब मैं उसको स्कूल लेके जाता हूँ तो मैं दरवाजा खोलने जाता हूँ उससे पहले ही वो दूर हो जाता है. यू नो एंड द थिंग इज दैट ऑफ कोर्स ही इज ट्राइंग टू सॉर्ट ऑफ बिकम इंडिपेंडेंट नाउ. ही डज गिव इट अप लेडीज एंड जेंटलमैन.